अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। अच्छा व्यूवर्स, अभी ये अल्हम्दुलिल्लाह शटरिंग हमारी ओपन हो गई थी, आपको बताया था। उसके बाद ये बिजली की पाइपिंग और वाटर सप्लाई की, सेंट्री की, सीवरेज की पाइप वगैरह भी इसमें ले हो गए थे। तो अभी हम इसकी ड्रेसिंग वगैरह करवा रहे हैं, ये आपको नज़र आ रहा होगा। तो ड्रेसिंग के बाद इसके अंदर फिर जो है ना कंपैक्शन करेंगे इसकी। अभी तो लेवलिंग की है, जस्ट कंपैक्शन हो जाएगी। तो कंपैक्शन के बाद जो है ना इसके ऊपर हम जो है ना पीसीसी फ्लोरिंग जो है ना स्टार्ट करेंगे। ये टीवी लॉन्च का एरिया है, ये अपना बेडरूम आ गया। ये इधर भी काम हो रहा है, मज़दूर लगे हुए हैं। ये सामने बेडरूम है, ये टीवी लॉन्च है और ये गैराज का एरिया। ये एक सेपरेट टैंक बनेगा, इसकी खुदाई वगैरह भी कर रहे हैं।